गांव वाले बंदरों के पीछे क्यों भागते हैं? पैसों के लिए ना। एक समय की बात है, एक गांव में एक आदमी ने ऐलान किया, हर बंदर के लिए 100 रुपये दूंगा। गांव वाले तो फूल गए और बंदर पकड़ने में लग गए। कुछ दिन बीते और बंदर कम होने लगे। आदमी ने भाव बढ़ा दिया, अब 200 रुपए हर बंदर के। गांव वालों ने और जोर लगा दिया। जल्द ही बंदर गायब से हो गए। तो उसने कहा, 500 रुपए प्रति बंदर। गांव वाले जंगल छान मारे, पर बंदर मिलना मुश्किल हो गया। एक दिन आदमी ने अपने असिस्टेंट से कहा, मैं शहर जा रहा हूं, बचे हुए बंदर 1000 रुपये में बेच दो। लालच बुरी बला। गांव वालों ने अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर बंदर खरीद लिए। और क्या हुआ, आदमी वापस ही नहीं आया। चक्कर। और ऐसे गांव वालों ने सीखा कि बंदरों के चक्कर में पड़ना महंगा पड़ सकता है।